दोस्तों, मौसम बदलता है और खांसियाँ शुरू हो जाती हैं। और कई कई खांसियाँ ऐसी होती हैं कि पीछा ही नहीं छोड़ती हैं, बहुत दिनों तक लगी रहती हैं। तो बड़े परेशान सब लोग, कहीं भी जाओ बहुत शर्म आती है, खांसते खांसते दम भी निकलने लगता है, जैसे फूल रहा है। तो बिल्कुल परेशान ना हो, लीजिए अदरक। अदरक लीजिए, उसको ग्रेट करिए और उसमें थोड़ा सा काला नमक और आपका काली मिर्च, उसको दरबरा आप पीस लीजिए और दोनों को मिला लीजिए। और तवे में बिल्कुल ऑयल वेल मत डालिए उसमें, और तवे में उसको सेक लीजिए। और सेकने के बाद किसी डिब्बे में रख के रख लीजिए। सारे दिन में बार बार खाएं, धीरे धीरे खांसी खत्म हो जाएगी।